नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं मॉक्स 500 कैप्सूल के बारे में। ये मॉक्स 500 कैप्सूल क्या है, कब और क्यों दिया जाता है, इसका डोज क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है, सारा चीज़ बताएंगे। तब तक मेरे चैनल पर बने रहें। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, हम लोग बताने जा रहे थे मॉक्स 500 कैप्सूल के बारे में। यह एक एंटीबायोटिक दवा है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दिया जाता है। इसका उपयोग सर्दी, खांसी, निमोनिया, गले के इन्फेक्शन में दिया जाता है, कान के इन्फेक्शन में दिया जाता है। इसका डोज है दोस्तों 1 कैप्सूल BD, यानी सुबह और शाम दिया जाता है। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। लूज मोशन रह सकता है, नोसिया रह सकता है, इचिंग रह सकता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।